तो दोस्तों हमारे इस बोर्ड में आ रही थी दिक्कत, जो कि जैसे हम बजा रहे थे तो इसके कैपेसिटर थोड़े से लूज़ हो गए थे, इसकी शोल्डरिंग, तो हमने निकाल लिए थे और दोबारा शोल्डरिंग कर रहे हैं। चलिए लगाते हैं इसको फटाफट। तो देख सकते हो गाइस, हमने लगा दिया ये यहाँ पर बढ़िया से, इसको थोड़ा सा स्क्रैच करके पीसीबी को और बढ़िया से सोल्डरिंग कर दिए। चलिए अब इसके टेस्ट करते हैं। तो गाइस ये हो चुका है फाइनली रेडी, और हम यहाँ पे एनसीएस म्यूज़िक प्ले करेंगे। ये रहे अपने दोनों बेस, इसी के साथ में हमने एक नीचे वाला ये स्पीकर अटैच कर रखा है, ये देख सकते हैं। ये तार को यहाँ पे इग्नोर करें, ये वाला। चलिए प्ले करते हैं, ऑन करते हैं।